हेलो नमस्कार, कैसे हैं आप सब। सर्दी खांसी और गले में खराश होने पर अक्सर लोग विक्स की गोली प्रयोग करते हैं, लेकिन आज हम आपके लिए लाए हैं एक कफ लोजेंजेस टेबलेट जिसका नाम है मैग्नाटेस DX कफ लोजेंजेस। ये सूखी खांसी के लिए प्रयोग किया जाता है। न खाना है ना निगलना है, सिर्फ एक टेबलेट जबान पर रखिए। नींबू और अदरक के स्वाद में है। आपके खांसी में आराम मिलेगा और गले में खराश खिचखिच में तुरंत आराम होता है। तो बनाने वाली कंपनी है मैनकाइंड और एक स्टिक का कीमत होता है 90 रुपए। तो डॉक्टर के सलाह के बाद प्रयोग कर सकते हैं दिन में सिर्फ 2 बार कफ लोजेंजेस टेबलेट।